वेलकम बैक टू न्यू ब्लॉग। होप यू गाइस आर फाइन। आई एम ऑल्सो फाइन। बहुत टाइम बाद आप ब्लॉग पा रहे हैं काम के कारण ब्लॉग वगैरह बना नहीं सकते। तो चैनल से पहला पुरानियां वीडियो जो पईयां सी दूजे चैनल तो वो नवे चैनल से पा रहे हैं आप। अज आप अपने थोड़ा जिहा काम करवा रहे थे मोटरसाइकिल का, तो वो आप दसते हैं की कुछ करवाया। बाकी जोड़े भी अपने चैनल पर नवे आ रहे हैं उन्होंने रिक्वेस्ट है अपना चैनल जरूर सबसक्राइब करो। मैं इंस्टाग्राम पर भी मैंशन कर दूँगा चैनल का, स्टोरी पा देंगे। इंस्टाग्राम अकाउंट भी मैंशन कर देंगे, वो भी फॉलो कर लियो। बहुत जल्दी हम डेली रेगूलर बहुत वधिया ब्लॉग लेके आया करेंगे। तो भाई ले आया मोटरसाइकिल अपना। लो जी आ गया मोटरसाइकिल। एक तो आप गया सी पिंड भेजता तो भरा ने जाके जो सर्विस कराई मैं तो ध्यान नहीं दिता तो मुगलैल है ही ना बिच यहीं चली जाता फिर वो हो जाना। जे 3-4 दिन होर चलता मोटरसाइकिल सीज हो जाना सी इंजन का। अज जाके धुमावांगे यार, धुआए भी बड़े दिन हो गए। तो पाएंगे वीडियो तेन मैं लिंक भेज दूँगा कोई नहीं। पैसे पूछने आते पैसे हजे तो नहीं यार, बस टाइम नहीं पूरा होंगे। चक्कर तो रौला का बस टाइम का, बस टाइम नहीं पूरा होंगे। 4000 घंटा देखा होना चाहिए चैनल। कितने टाइम से भालदे? साल च हुंदा नहीं है मेरा अपनी चैनल। क्या वैसे ही वीडियो नहीं पाई उस सबसक्राइबर डेड हो जाते हैं। जिन्ना चर आप रेगूलर वीडियो पाइए फिर तो काम चल जाता है। सब महीना 2 महीने वीडियो ना पाई सबसक्राइबर ही डेड हो जाते सारे। अगला चैनल देखना छड़ जाता है, नोटिफिकेशन बंद कर देता चैनल की। उस चीज़ का फायदा हूँ मैं कि 10 दिनों तो वीडियो पा देना। हूँ तो मैं 10 दिन हो गए वीडियो पाई नूं। अज वैसे ही मूड जहा बनाया, मतलब बना ली यार पा देंगे। उस वीडियो ते मतलब लगता 2 दिनों के लख भी हो गए थे। मोटरसाइकिल से अपने हो गया खर्चा वाला। खड़े पैर 1000-1200 रुपया लग गया। आ ला यार देखी वधिया तरीके नाल करदियां ने काम।
ਮੁੜ ਕੇ ਝਾਕਣਾ ਨਾ ਪਵੇ ਵਾਰੀ ਵਾਰੀ ਯਾਰ। ਤੈਨੂੰ ਕਹਿਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀ ਵਜੇ 6-7 ਵੱਜ ਜਾਂਦੇ ਆ ਘਰੇ ਆਉਂਦੇ ਆਉਂਦੇ। ਇੱਥੇ ਫਿਰ ਕਿੱਥੇ ਰਹੇ ਸੀ? ਮਹਾਰਾਜ ਰੋਡ ਤੇ। ਰੋਟੀ ਪਾਣੀ ਫਿਰ ਆਪ ਕਰਦਾ ਨਾ? ਢਾਬੇ ਤੋਂ। मोटरसाइकिल का खर्चा हो गया कर कराਉਂਦੇ 1500 रुपया। एक आ दे वीर यार। चार सौ 40 का आया स्टैंड, 120 की ट्यूब ते एक स्विच लवाई है वो आई है 60 पता नहीं 80 रुपये की। एक फ्लैशर आया 80 रुपये का। जैन लीक सी वो पवा ले, बाकी बाई की जी लेबर बनती वो देनी पऊगी। फुल मिला के खर्चा हो जाएगा 1400-1500 रुपया एक दम। धवाना हो रहा है जमा करके काम तो आ तरह करा के तेल पूरा लिबड़ा वा और जाके धवाने किन्ने बने सानू दिखाने हजे होर। ज़्यादा गर्म ना करी यार। जी हुण आप आ गए घरे, काम केरा करवा लिया ते बाइक रह गई धवाउण वाली। थोड़ा रेस्ट करके फिर चलांगे शाम नूं 5 बजे। खर्चा हो गया 440 का। मोबाइल वाला स्टैंड आया विद चार्जिंग पोर्ट वाला, वो लवाना पिया क्योंकि बारी बारी फोन जेब चो कड्ढना, कई बार दूर जाना पैंदा सीगा इस करके। फ्लैशर का लग गया, फ्लैशर लग गया 80 रुपये का फ्लैशर आया सी ते 120 रुपये की ट्यूब आ गई ते एक आई है 60 पता नहीं 80 रुपये की स्विच। 100 रुपये उन्हें लवाई का ले लिया। 280 रुपये दी सीलां पै गई, इंजन दी सीलां लीक सीगियां, तेल लीक करदा सीगा ते कुछ दवाई वाला ले लूगा। इस कर करा के 1400-1500 रुपये लग जूगा। तो हुण आपां लिआए खाण वास्ते, हुण भुख लगी इसलिए कोक बस हॉट डॉग। मिलते हैं थोनों शाम में, नाले दिखावांगे बाइक की कुछ कमें करवाया कि मैं नहीं। लो जी हुण आप आए सी वॉशिंग कराउण बाइक की। बहुत ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा गंदी हुई पई सी। पहला भी आप आई अंकल जी तो करवाते रहते हैं तो 10-20 दिन हो गए करवाई नूं, चला जे करवा दीए। बाकी हुण 1-2 दिनों तो ब्लॉग पाया करांगे तो लाइक शेयर जरूर कर दिया करो तो चैनल में कर लिया करो सबसक्राइब। बाकी 1-2 दिनों तो हम ब्लॉग जरूर आ जा करेंगे।
ਪਹਿਲਾਂ ਕੰਮ ਦੇ ਕਾਰਨ ਸੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ, ਅਤੇ ਕੰਮ ਤਾਂ ਹੁਣ ਵੀ ਹੈ, ਬਸ ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਪਦਾ ਵੀ ਨਾਲ YouTube ਦਾ ਵੀ ਕਰੀਏ, ਤਾਂ ਕਰਕੇ। ਬਾਕੀ ਟਰੈਵਲ ਬਲੌਗ ਵੀ ਆਉਣਗੇ ਇਸ ਚੈਨਲ 'ਤੇ, ਅਤੇ ਉਹ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਚੈਨਲ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖਿਆ ਕਰਿਓ ਅਤੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਿਓ ਚੈਨਲ ਨੂੰ। ਬਾਕੀ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਜੋ ਵੀ ਰੂਟੀਨ ਹੋਇਆ ਅੱਗੇ ਦਾ। ਬਾਕੀ ਅੱਜ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਕਰਵਾ ਕੇ ਸੀਲਾਂ ਸੂਲਾਂ ਪਵਾ ਲਈਆਂ ਸੀ, ਇੰਜਨ ਲੀਕ ਸੀਗੀਆਂ, ਪਹਿਲਾਂ ਪਾਈਆਂ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਪਹਿਲਾਂ ਜੋ ਸਰਵਿਸ ਕਰਾਈ ਸੀ ਉਦੋਂ ਸਰਵਿਸ ਵਾਲੇ ਨੇ ਇਕੱਲੇ ਨਟ ਜੀ ਕਰਤੇ, ਸੀਲਾਂ ਲੀਕ ਵੀ ਸਾਰੀਆਂ, ਤੇਲ ਲੀਕੇਜ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਈ ਸੀ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਸੀਲਾਂ ਵੀ ਪਵਾ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਬਾਕੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਲਾਈਟਾਂ ਵਗੈਰਾ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਵਾਉਣਾ ਸੀ, ਉਹ ਵੀ ਕਰਾ ਲਿਆ। ਲੋ ਜੀ, ਨਹਾਤੀ ਸਾਬਣ ਨਾਲ। ਬਾਕੀ ਅੱਜ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਕਰਵਾ ਕੇ ਸੀਲਾਂ ਸੂਲਾਂ ਪਵਾ ਲਈਆਂ ਸੀ, ਇੰਜਨ ਲੀਕ ਸੀਗੀਆਂ, ਪਹਿਲਾਂ ਪਾਈਆਂ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਪਹਿਲਾਂ ਜੋ ਸਰਵਿਸ ਕਰਾਈ ਸੀ ਉਦੋਂ ਸਰਵਿਸ ਵਾਲੇ ਨੇ ਇਕੱਲੇ ਨਟ ਜੀ ਕਰਤੇ, ਸੀਲਾਂ ਲੀਕ ਵੀ ਸਾਰੀਆਂ, ਤੇਲ ਲੀਕੇਜ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਈ ਸੀ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਸੀਲਾਂ ਵੀ ਪਵਾ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਬਾਕੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਲਾਈਟਾਂ ਵਗੈਰਾ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਵਾਉਣਾ ਸੀ, ਉਹ ਵੀ ਕਰਾ ਲਿਆ। ਲਓ ਜੀ, ਚਮਕਾਤੀ ਅੰਕਲ ਜੀ ਨੇ।